আমাদের মূল লড়াই নাগরিকত্ব সংশোধনী বিলের বিরুদ্ধে বললেন পূর্ব ত্রিপুরা আসনের কংগ্রেস প্রার্থী প্রজ্ঞা দেব বর্মণbootstrap কমলপুর নেতাজি জি নির্বাচনী সভায় বক্তব্য রাখিন তিনি তিনি বলেন রাজ্যে জনস্বার্থ সম্বলিত কোন কাজ করেনি বিগত এক বছরে বিজেপি জোট সরকার কোনো কাজই করেনি শুধু প্রতিশ্রুতি দিয়ে গেছে केंद्र নাগরিকত্ব সংশোধনী বিলের বিরুদ্ধে আমাদের লড়াই जैसे कि उन्होंने अपना विजन डॉक्यूमेंट में बोला था कि इंडिया में हर नौकरी मिलेगी कुछ तो आज तक नहीं हुआ है और हमारे स्टेट में आप देखिए हम त्रिपुरा के लिए बोल रहे हैं आपने देखा ये एक साल में जो ये सरकार या भी बीजेपी आईपीएफ की दोनों ने बहुत वादा किया त्रिपुरा लैंड विजन डॉक्यूमेंट फोन करने से नौकरी मिलने का बहुत कुछ उन्होंने प्रॉमिस किया ये मुझे ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं है क्योंकि आसी है आपने खुद देखा है त्रिपुरा एक साल में कितना नीचे आ गया है और हमारा जो तो मुद्दा है हम चाहते हैं सबसे पहले अपने एलाइज़ के साथ में कांग्रेस के साथ में श्री राहुल गांधी ने जैसा बताया कि हम लोग जैसे हम लोग पावर में आएंगे तो सबसे पहले เซสชั่นชิพอเมนเดนดัม বিল মোর हटाया जाएगा। উপস্থিত ছিলেন বিরজিত সিনহা এবং অন্যান্য নেত্রীবৃন্দ কমলপুর মহકુমার পান বোয়া অপরিশকর সাইকা বাড়ি এবং রাইমা ছড়া এলাকা থেকে 350 জন ভোটার বিজেপি আইপিএফটি ছেড়ে কংগ্রেস দলে যোগ দিয়েছেন। পিওরি রিপোর্ট চামিলদিন